किसान भाइयों, आज हमारे बर्ड्स का है 14वां दिन और आज हम चलाएंगे सुबह में ली-52, दोपहर में चलाएंगे सुकरीना और रात में भी चलाएंगे सुकरीना। सुबह में ली-52 इसलिए चला रहे हैं क्योंकि हमारा जो प्री स्टार्टर था काला वाला दाना, काला वाला बैग में जो दाना आता था प्री स्टार्टर जो स्टार्टिंग में खाया जाता है, वो दाना ख़त्म हो चुका है और ये नया आया है स्काइलर जो मीडियम साइज़ है, थोड़ा इससे बारीक है। ये देख सकते हैं आप, दिखा सकता हूँ ये देख सकते हैं, इसे थोड़ा बारीक है। ये दाना खिलेगा, इसे ली-52 चलाना ज़रूरी होता है क्योंकि दाना जब चेंज होता है तो पाचन क्रिया के लिए दाना चलाना बहुत ज़रूरी होता है, आवश्यक होता है। और हमारे बर्ड्स का 14वां दिन है, इसलिए आज हम दाना भी चेंज हुआ है और दवाई भी चेंज हुआ है।